Welcome students to yet another session of database, and today we are going to start with one of the most important and a complicated topic in database management system, which is called as normalization concept, in which we are going to simplify the structure of our table. So this is basically a design topic in which you are going to design a table. तो चलो शुरू करते हैं। Hello students, myself Professor Mahesh Mali. Welcome to my educational channel, Data Guru Simplified Data Science. And I am here to make your learning simple एंड इंटरेस्टिंग. सब्सक्राइब करना ना भूलें, डेटा गुरु सिंप्लीफाइड डेटा साइंस. तो चलो शुरुआत करते हैं. तो टुडेज टॉपिक इज ऑल अबाउट नॉर्मलाइजेशन एंड वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट डू यू मीन बाय नॉर्मलाइजेशन एंड व्हाट इज द एक्चुअल नीड ऑफ नॉर्मलाइजेशन. नाउ व्हेन इट कम्स टू अ नॉर्मलाइजेशन, इन अ वेरी सिंपल टर्म्स इफ आई से नॉर्मलाइजेशन इज a process of converting complex table into simple tables. Complex table मतलब बड़ा table है, बहुत बड़ा table है, उसको मैंने चार छोटे tables में convert कर दिया. Okay, या चार बड़े बड़े tables हैं, उनको मैंने एक table में convert कर दिया. Now simple is a very abstract term. So simple means what, that I need to explain you after this slide. How it will simplify the table. How it will be easy to understand the data. Okay, so normalization is basically process which avoids duplications, that is redundancy, data duplications, that is redundancies, and to eliminate various data related problems. These data related problems are, in technical terms, we are calling it as data anomaly. Data anomaly. जब भी मैं ये टर्म यूज करूंगा, डेटा एनोमली मतलब डेटा के प्रॉब्लम्स. ओके, सो ऑल इन ऑल द नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस इज अ प्रोसेस ऑफ डिजाइनिंग. एज आई टोल्ड यू, इट्स अ प्रोसेस ऑफ डिजाइनिंग कंसिस्टेंट डेटाबेस, मतलब नॉन प्रॉब्लमैटिक डेटाबेस, मिनिमम डुप्लीकेशन, दैट इज मिनिमाइजिंग रिडंडेंसी, एंड डेटा should be lossless. Okay, integrated data matlab correct data must be available in our database. That is nothing but normalization target. Now before understanding normalization, let us understand some problems which are present in your database design. We have understood ER diagrams, we have understood relational algebra, so we know how to start from the scratch, from the problem statement, convert it into ER diagram, and then mapping ER diagram into tables. Now these tables which is mapped from the ER diagram may suffer from these all problems. What is it? First problem. First problem is also called as a redundant data. What is called as redundant data? Redundant data problem. Okay, redundant data problem. All right. So what is redundant data problem? It's nothing but a data duplication. It is nothing but a data duplication. Same data is stored at more than one position, and it is called as a data duplication. Okay, so update anomalies. As I told you, all data related problems, data related problems, okay, all data related problems are also called as anomalies. Okay, inability to express some type of data. Okay, some data is not able to express, like emotions. I cannot make a data out of emotions, right? Dependency of various attributes, date of birth, okay,
and some other attribute, date of birth, and let's take seniority or experience. ये related, date of birth or experience, ये related. जितना ज्यादा एज रहेगा उतना एक्सपीरियंस ज्यादा होगा. तो इनका रिलेशन वी कैन नॉट शो इट विद हेल्प ऑफ द रिलेशनल डेटाबेसेस. ओके, नेक्स्ट इज लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन. समटाइम वी ब्रेक रिलेशन इनटू मल्टीपल टेबल्स एंड वन ऑफ द कॉलम इज रिमूव्ड एंड ड्यू टू रिमूवल ऑफ डेटा समटाइम्स इट कॉजेस लॉस ऑफ information, and that is nothing but causes problem while data design. So ye sare problems hai which we face when we are going for the database design. Lekin ye problems ko hum log aur details mein study karenge. To shuruaat karte hain with need of normalization. Theek hai, abhi pehle what is the need of normalization that we need to understand. फर्स्ट, डेटा का करेक्टनेस चेक करना. क्या चेक करना है? डेटा का करेक्टनेस ऑफ डेटा. डेटा इंटीग्रिटी मतलब करेक्टनेस ऑफ डेटा. प्रिवेंट रिडंडेंसी मतलब डुप्लीकेशन अवॉइड करना है, एंड दैट इज द मेन टारगेट ऑफ योर नॉर्मलाइजेशन. और डेटा प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करना है, जैसे मैंने पहले स्लाइड में बोला था, डेटा प्रॉब्लम्स को भी अवॉइड करना अपने को. तो ये तीन इंटेंशंस के साथ आपका नॉर्मलाइजेशन इज ऑलवेज इंट्रोड्यूस्ड. सो ये तीन प्रॉब्लम्स अपने को बेसिकली सॉल्व करने हैं विथ हेल्प ऑफ नॉर्मलाइजेशन. ठीक है, तो अभी जो प्रॉब्लम्स है डेटा में जो अपने को सॉल्व करना है, उनमें से सबसे बड़ा कैटेगरी है डेटा ड्यूप्लीकेशन. अभी देखो, टू एंश्योर करेक्टनेस ऑफ डेटा वी मस्ट चेक डेटा इंटीग्रिटी. मतलब क्या? करेक्टनेस. ओके, एंश्योर करेक्टनेस ऑफ डेटा, करेक्ट डेटा मतलब डेट ऑफ बर्थ करेक्ट है, एज के कॉलम में एज लिखा हुआ है, सैलरी के कॉलम में सैलरी लिखा हुआ है, और सैलरी करेक्ट है, दैट इज नथिंग बट करेक्टनेस ऑफ डेटा. और डेटा इंटीग्रिटी इज बेसिकली डिजाइन फॉर करेक्टनेस. इंटीग्रिटी मतलब क्या? इंटीग्रेटेड डेटा. इंटीग्रेटेड मतलब क्या बेटा? इट इज अ करेक्ट डेटा. ओके, अभी डेटा करेक्ट है कि नहीं चेक करने के लिए कोई तो वॉचमैन चाहिए. वी नीड समवन विच गार्ड्स द करेक्ट डेटा और विच अवॉइड्स इनकरेक्ट डेटा. तो उसके लिए अपने पास तीन कंस्ट्रेंट्स है. कंस्ट्रेंट्स मतलब रूल्स. पहला है एंटिटी कंस्ट्रेंट. एंटिटी कंस्ट्रेंट मतलब क्या? आपका जो रो है वो करेक्ट होना चाहिए. करेक्ट मतलब क्या? एक तो डेटा मस्ट बी करेक्ट, और सेकंड, इट शुड नॉट बी डुप्लीकेट. एज आई टोल्ड यू, वन, डेटा मस्ट बी करेक्ट, एंड सेकंड, इट शुड नॉट बी डुप्लीकेट. ये दो प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए. तो एंटिटी इंटीग्रिटी दो चीजें इंफोर्स करता है. एक यूनिक कंस्ट्रेंट का मतलब होता है डेटा शुड नॉट बी रिपीटेड. जैसे कि मेरे पास है ईमेल कॉलम, एक ईमेल एक यूजर को ही अलोकेट होगा, दूसरा यूजर सेम ईमेल नहीं यूज कर सकता. दैट इज द यूनिक कंस्ट्रेंट. और दूसरा अपना बहुत फेमस कंस्ट्रेंट है जिसका नाम है प्राइमरी की कंस्ट्रेंट. ये क्या करता है? एक तो प्राइमरी की कॉलम में रिपीटेशन अलाउड ही नहीं करता. नो रिपीटेशन अलाउड एंड नो नल वैल्यू अलाउड. नल मतलब ब्लैंक, नल मतलब कुछ नहीं. ऐसा डेटा एंटिटी मतलब रो में, टेबल की रो में ऐसा डेटा अलाउड नहीं होगा जिसका रोल नंबर, जैसा प्राइमरी की रोल नंबर नल नहीं हो सकता. ओके, नल नहीं हो सकता है. और यूनिक होगा मतलब एक क्लास में एक बच्चे को एक ही रोल नंबर मिलेगा. रोल नंबर 20 के दो बच्चे है क्या अपने क्लास में? नहीं है. तो फॉर दैट रीजन एक रोल नंबर वाला एक ही बच्चा रहेगा. दैट इज नथिंग बट प्राइमरी की. ओके, यूनिक मतलब यूनिक, इट शुड नॉट बी रिपीटेड. जैसे ईमेल एड्रेस यूनिक होता है. अभी आता
वेरी इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ कंस्ट्रेंट कॉल्ड एज डोमेन कंस्ट्रेंट्स। यहां पे सबसे बड़ा कंस्ट्रेंट आता है नॉट नल। नॉट नल मतलब जब आप कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरते हो गूगल में वगैरह, तो आपको रेड स्टार आता है, मतलब ये फील्ड कंपलसरी है, इसमें आप ब्लैंक नहीं डाल सकते। तो सच कंस्ट्रेंट टेक्निकली कॉल्ड एज नॉट नल कंस्ट्रेंट, मैंडेटरी कंस्ट्रेंट्स। दूसरा है डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट, डिफॉल्ट FAULT, करेक्ट। डिफॉल्ट, डिफॉल्ट मतलब क्या, अगर किसी ने पर्टिकुलर कॉलम में ब्लैंक डाला, एड्रेस कॉलम में किसी एम्प्लॉय का डेटा ब्लैंक आ गया, तो बाय डिफॉल्ट वो एड्रेस में लिखेगा अननोन। तो ये अननोन अपने को स्पेसिफाई करना पड़ता है डिफॉल्ट में। और भी एक बहुत बढ़िया कंस्ट्रेंट है जो कि यूजर डिफाइंड कंस्ट्रेंट होता है, जिसका नाम है चेक कंस्ट्रेंट। मतलब सपोज मुझे चेक करना है कि एज ऑफ एम्प्लॉय मस्ट बी अबव 18, ऐसे कुछ कस्टम डिफाइंड कंडीशंस अपने को रोज पे डालने हैं, इंसर्ट होने वाले रोज पे डालने हैं, आने वाले डेटा पे डालने हैं, तो हम लोग यूज करेंगे चेक कंस्ट्रेंट। ओके, वन ऑफ द अगेन वेरी इंपॉर्टेंट कंस्ट्रेंट हमने देखा, नॉट नल मतलब मैंडेटरी डेटा कंस्ट्रेंट, हमने देखा डिफॉल्ट मतलब अगर डेटा नहीं डाला तो बाय डिफॉल्ट क्या जाएगा। उसके बाद में हमने देखा चेक कंस्ट्रेंट, जिससे हम लोग ऑलमोस्ट एवरीथिंग वी कैन चेक। ओके, एवरीथिंग कैन बी चेक्ड, दिस इज अगेन वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट डोमेन कंस्ट्रेंट। इसके बाद आता है रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट, ये भी बहुत फेमस कंस्ट्रेंट है, इसका नाम है फॉरेन की। मतलब अगर मैं किसी को कॉलेज में एडमिशन दे रहा हूं, तो उसका डिपार्टमेंट सपोज है डिपार्टमेंट इज मेडिकल, मेडिकल डिपार्टमेंट है, लेकिन मेडिकल डिपार्टमेंट वो कॉलेज में है ही नहीं, तो अपने को पहले डिपार्टमेंट टेबल में चेक करना पड़ेगा कि मेडिकल डिपार्टमेंट है कि नहीं, एंड देन ओनली आई कैन एडमिट स्टूडेंट टू द मेडिकल डिपार्टमेंट। तो फॉर इंसर्टिंग रो इन वन टेबल वी नीड टू चेक अनादर रेफरेंशियल टेबल। फॉर इंसर्टिंग रो इन वन टेबल वी नीड टू रेफर अनादर रेफरेंशियल टेबल। तो इसे बोलते हैं रेफरेंशियल इंटीग्रिटी, मतलब गलत वैल्यू ना जाए। अगर मेडिकल डाल दिया, मेडिकल डिपार्टमेंट ही नहीं है मेरे कॉलेज में, तो इट विल बी द रॉन्ग वैल्यू। सो ये कंस्ट्रेंट गार्ड करेगा कि रॉन्ग वैल्यू आपके टेबल में ना आए। ठीक है, तो इस तरीके से हमने तीन कंस्ट्रेंट्स देखे। एंटिटी कंस्ट्रेंट में हमने देखा यूनिक और प्राइमरी की, जो कि रिपीटेटिव रोज को आने नहीं देगा और गलत रोज को भी आने नहीं देगा। सेकंड डोमेन कंस्ट्रेंट, इसने हर एक सेल को चेक किया, सेल में करेक्ट गलत वैल्यू नहीं जाना चाहिए, हर एक सेल में, सेल मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ एंड कॉलम। ठीक है, ये रो, ये कॉलम और ये रो, इसे बोलते हैं सेल। डोमेन कंस्ट्रेंट क्या चेक करता है कि ये सेल में रॉन्ग वैल्यू ना जाए। उसके लिए हमने क्या किया, पहले तो हमने देखा नॉट नल, मैंडेटरी वैल्यू है कि नहीं है, नल या नॉट नल, ऐसे दो कंस्ट्रेंट होते हैं, नॉट नल मतलब मैंडेटरी, नल मतलब नल वैल्यूज ऑल्सो अलाउड। सेकेंड होता है चेक कंस्ट्रेंट, जो ये डोमेन में जाने वाला वैल्यू सही है कि नहीं है वो चेक करता है। उसके बाद हमने देखा डिफॉल्ट, अगर किसने डोमेन में ब्लैंक डाल दिया तो उसे अननोन करना, तो कौन सा कंस्ट्रेंट यूज करेंगे, डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट यूज करेंगे। उसके बाद हमने देखा रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट, अगर एक टेबल में जाने वाला वैल्यू विद रेफरेंस टू अनादर टेबल आपको कंपेयर करना है, तो वी नीड टू गो फॉर द रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट। सो दिस इज हाउ वी कैन एंश्योर द डेटा इंटीग्रिटी इनसाइड रिलेशनल टेबल। ओके, सो दिस इज व्हाट इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। आफ्टर दैट, एज आई टोल्ड यू, द मेजर प्रॉब्लम ऑफ रिलेशनल डेटाबेस इज अ डेटा ड्यूप्लीकेशन, डेटा ड्यूप्लीकेशन, करेक्ट। सो दिस डेटा ड्यूप्लीकेशन वी नीड टू अंडरस्टैंड, व्हाट इज डेटा ड्यूप्लीकेशन, डेटा, सेम डेटा विच इज स्टोर्ड एट मल्टीपल लोकेशंस, सेम डेटा विच इज स्टोर्ड एट मल्टीपल लोकेशन कॉल्ड एज डुप्लीकेटेड डेटा। अभी डुप्लीकेशन का प्रॉब्लम क्या, देखो कभी कभी क्या होता है, 10 जगह पे डेटा स्टोर्ड है, उनमें से सिर्फ एक जगह पे आपने अपलोड कर दिया, आपने एक जगह पे अपडेशन कर दिया, मतलब मुंबई था, मुंबई का पुणे कर दो, पर सारे रिलेटेड टेबल्स में आपको अपडेट करना पड़ेगा,
अदरवाइज इट विल कॉज एनोमली। एनोमली मतलब डेटा का प्रॉब्लम, इसे हम लोग अपडेट एनोमली भी बोलते हैं। बिकॉज जब मैं डेटा अपडेट करूंगा तो जितनी जगह पे वो डेटा डुप्लीकेटेड है सारी जगह पे मुझे उसका नाम चेंज करना पड़ेगा, और अगर नहीं हुआ तो दैट कॉजेस अप डेटा प्रॉब्लम विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज अपडेट एनोमली। ओके, उसके बाद अभी रिडंडेंसी भी दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है डायरेक्ट जो अपने को दिखता है, देखो वन नितिन वाशी आईडीएफ ये रिपीटेटिव है, पता चल रहा है, ये डायरेक्ट पता चल रहा है ये रिपीटेटिव है। लेकिन वही अगर आप यहां पे आ जाओगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि डेटा डुप्लीकेटेड है। कैसे? डेट ऑफ बर्थ अगर आपने ले लिया तो एज लेने की जरूरत है ही नहीं, बिकॉज इट्स अ डिराइव्ड कॉलम। हम लोग डेट ऑफ बर्थ से एज निकाल सकते हैं, तो हमने एक ही डेटा को दो बार लिया है, सो दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज इनडायरेक्ट रिडंडेंसी। ओके, रिडंडेंसी दो टाइप का होता है, जो अपने को डायरेक्टली दिख जाता है दैट इज डायरेक्ट रिडंडेंसी। इनडायरेक्ट रिडंडेंसी मतलब जो अपने को डायरेक्टली दिखाई नहीं देता बट कंसेप्चुअली इट इज अ रिपीटेटिव डेटा। सो दिस इज द एग्जाम्पल्स फॉर रिडंडेंसी ऑफ डेटा। सो द नेक्स्ट प्रॉब्लम इज नथिंग बट वेरी फेमस प्रॉब्लम कॉल्ड एज प्रॉब्लम ऑफ डेटा दैट इज एनोमली। एनोमली का एकदम सिंपल मतलब है प्रॉब्लम्स इन डेटा। प्रॉब्लम्स, एनोमली मतलब प्रॉब्लम। ओके, एनोमली मतलब प्रॉब्लम। अभी प्रॉब्लम कब हो सकते हैं? एक तो इंसर्ट करते वक्त, मतलब मैंने चार टेबल से जिसमें स्टूडेंट डेटा जाता है, स्टूडेंट, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट, कंप्यूटर स्टूडेंट और आईटी स्टूडेंट। तो अगर कोई स्टूडेंट है कंप्यूटर वाला पीजी तो इधर इधर और इधर तीन जगह पे जाना चाहिए क्योंकि सेम डेटा स्टोर्ड है थ्री प्लेसेस। लेकिन गलती से मैंने सिर्फ दो जगह पे डाल दिया, एक जगह पे डेटा गया ही नहीं, तो इट कॉजेस इंसर्ट एनोमली। इंसर्ट एनोमली, डिलीशन, डिलीट करते वक्त मैंने सिर्फ कंप्यूटर टेबल किससे डिलीट किया, इन दोनों से डिलीट किया ही नहीं, तो इट कॉजेस डिलीट एनोमली। इट कॉजेस डिलीट एनोमली। अपडेट मतलब डेटा चेंज करते वक्त मैंने तीन में से दो टेबल में चेंज किया, एक टेबल गलती से रह गया, तो दैट कॉजेस द अपडेट एनोमली। बेसिकली डेटा स्टोर्ड एट मल्टीपल प्लेसेस, डेटा स्टोर्ड एट मल्टीपल प्लेसेस बट अपडेटेड एट ओनली फ्यू लोकेशंस। ओके, तो देखो सचिन यहां पे है, यहां पे है, और आपने गलती से सिर्फ इधर अपडेट किया, तो देयर कैन बी अ प्रॉब्लम। सेकंड, वेस्टेज ऑफ स्टोरेज। देखो अगर सचिन एक बार स्टोर किया है ना, कितनी बार स्टोर करोगे? इट इज वेस्टिंग द स्टोरेज, जनरेशन ऑफ ह्यूज इनवैलिड डेटा। बहुत सारा डेटा जो जरूरी नहीं है ऐसा डेटा जनरेट हो गया, तो आप बाजू के टेबल में देख रहे कि वॉट प्रॉब्लम्स यूर रिडंडेंट डेटा कैन कॉज। सो redundant data can cause lot of problems like insert, delete and updation anomalies, which is very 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 important. उसके बाद storage waste हो रहा है, और उसके बाद it generating huge amount of waste data. Okay, so these are all problems caused by the redundancy in RDBMS. Okay, now अभी update का आपको problem तो पता चल गया कि data problems मतलब Anomalies का मतलब आपको समझ में आ चुका होगा। एनोमोली का मतलब होता है डेटा का प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम इन डेटा, डेटा का प्रॉब्लम्स। ओके, नाउ व्हाई इट इज कॉज्ड? बिकॉज़ डेटा कैन बी स्टोर्ड एट मोर देन वन लोकेशन एंड दैट इज व्हाई इट इज लीडिंग टू द डेटा एनोमोली। ओके, नाउ ये डेटा एनोमोली जो है, ओके, Why it is caused? Because inconsistent data. जैसे मैंने अभी आपको दो मिनट पहले बताया था, when data was duplicated, तीन tables में same data. अगर मैं कोई student add कर रहा हूं तो तीन table में add करना है, एक दो तीन, और अगर तीनों table में मैंने update नहीं किया, एक table में ही मैंने insert कर दिया, दो table में insert कर दिया, तो it may causes a problem of insertion called as insertion anomaly.
तीन जगह पे डेटा है, उनमें से सिर्फ मैंने गलती से एक और दो जगह का डेटा डिलीट किया, तीसरी जगह करना भूल गया, तो इट कॉजेस डिलीशन, मतलब ये गार्बेज डेटा छोड़ देगा ना पीछे, बिकॉज दैट डेटा रिमेनिंग पार्ट इज रिमूव्ड, दैट स्टूडेंट मे हैव लेफ्ट द कॉलेज बट स्टिल एट सम प्लेसेस हिज डेटा इज देयर, कॉजेस डिलीशन एनोमली, सेम अपडेशन एनोमली। ओके, अपडेशन एनोमली में क्या होता है बेटा, अपडेट हमने लिमिटेड जगह का किया, एक आध जगह का अपडेट नहीं हुआ प्रॉपरली, सो दैट कॉजेस अपडेट एनोमली। तो ये तीनों एनोमलीज को एक साथ करके हम लोग उनको बोलते हैं अपडेट एनोमली, मतलब अपडेट एनोमली में तीनों एनोमलीज आ जाते हैं, प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। ओके, और ये एनोमलीज जनरली किस पे होगा, अगर डेटा रिडंडेंट है, अगर डेटा रिडंडेंट नहीं है, इफ देयर इज नो रिडंडेंसी, रिडंडेंसी नहीं रहेगा तो नो डेटा एनोमली, मतलब इट विल बी लेस टू नो डेटा एनोमली। ओके, कम से कम डेटा प्रॉब्लम होगा अगर रिपीटेशन नहीं होगा, तो बेसिक प्रॉब्लम इज डेटा डुप्लीकेशन, और डेटा डुप्लीकेशन के वजह से होने वाला बहुत बड़ा प्रॉब्लम इज डेटा एनोमली। ठीक है, सो रिलेशनल डेटाबेस मस्ट अवॉइड ऑल डेटा एनोमलीज, रिलेशनल डेटाबेस मस्ट अवॉइड ऑल डेटा एनोमलीज, ऑल डेटा एनोमलीज। ठीक है, अदरवाइज देयर विल बी लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स फॉर हैंडलिंग द डेटा। ओके, सो इसके आगे जाके जब हम लोग नॉर्मलाइजेशन पढ़ेंगे, तो नॉर्मलाइजेशन करते वक्त कुछ रूल्स हैं विच वन मस्ट फॉलो। सबसे पहले डेटाबेस को नॉर्मलाइज करने के लिए अपने पास दो टूल्स हैं। पहला टूल इज फंक्शनल डिपेंडेंसी, मतलब दो कॉलम्स के बीच का रिलेशन फाइंड आउट कर लो। सेकेंड डीकम्पोजिशन, डीकम्पोजिशन मतलब अगर किसी दो तीन कॉलम्स में रिलेशन नहीं है तो उनको दो अलग अलग टेबल में डिफरेंशिएट कर दो, एक बड़ा टेबल उसको डिफर कर दो, दो छोटे टेबल्स। ओके, एक बड़ा टेबल को कन्वर्ट कर दो छोटे टेबल्स में, दैट इज कॉल्ड एज डीकम्पोजिशन। बट दिस डीकम्पोजिशन मस्ट बी लॉसलेस, डू रिमेंबर, डेटा लॉस नहीं होना चाहिए, नहीं तो प्रॉब्लम है। इवन डीकम्पोजिशन करते वक्त आपका फंक्शनल डिपेंडेंसी प्रिजर्व रहना चाहिए, नहीं तो आपको पता चला कि डेट ऑफ बर्थ और एक्सपीरियंस ये रिलेटेड है, लेकिन आपने डेट ऑफ बर्थ को एक टेबल में डाला और एक्सपीरियंस को दूसरे टेबल में डाला, तो अभी इन दोनों का रिलेशंस, मतलब यू कैनॉट चेक कि ये रिलेटेड है कि नहीं, और इसीलिए आपका फंक्शनल डिपेंडेंसी टूट गया। लेकिन ऐसे नहीं करना, इट इज नॉट अ गुड प्रैक्टिस, वी मस्ट प्रिजर्व फंक्शनल डिपेंडेंसीज। डिपेंडेंट डेटा आपको एक ही टेबल में रखना है, दैट इज ऑल्सो द रूल ऑफ नॉर्मलाइजेशन। और नेक्स्ट रूल इज नॉन रिपीटेटिव डेटा, डेटा रिपीट नहीं होना चाहिए बार बार, डेटा बार बार रिपीट नहीं होना चाहिए, डुप्लीकेशन अवॉइड करना है। ठीक है ना, ये तो हमने थोड़ी देर पहले भी देखा था, ये डेटा का प्रॉब्लम है तो वो सॉल्व करना ही आपके नॉर्मलाइजेशन का टारगेट है। फिर से एक बार रिवाइज करता हूं, व्हाट इज फंक्शनल डिपेंडेंसी, आपके टेबल में ऐसे ही कॉलम रखो जो एक दूसरे से रिलेटेड है, अनरिलेवेंट डेटा को निकाल दो बिकॉज दैट मे बी गार्बेज डेटा, पहला रूल। सेकेंड रूल डीकम्पोजिशन, मतलब बड़े कॉम्प्लेक्स टेबल को तोड़ के छोटे छोटे सिंपल टेबल बना दो, लेकिन वो लॉसलेस होने चाहिए, डेटा को लॉस नहीं करना है आपको, लॉसलेस डीकम्पोजिशन। तीसरा है डुप्लीकेशन, नॉन डुप्लीकेशन ऑफ डेटा, डेटा डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए। उसके बाद हमने देखा प्रिजर्विंग फंक्शनल डिपेंडेंसीज, डिपेंडेंसीज को आपको प्रिजर्व करना, डिपेंडेंसी शुड नॉट बी लॉस्ट एनीवेयर। ठीक है, मतलब आधा डेटा इधर गया आधा डेटा उधर गया तो डेफिनेटली फंक्शनल डिपेंडेंसी लॉस हो जाती है, एंड विच इज नॉट अलाउड फॉर द नॉर्मलाइजेशन। ओके, तो ये थे सारे रूल्स ऑफ नॉर्मलाइजेशन। लेकिन अभी आपका सवाल होगा, सर लेकिन पक्का नॉर्मलाइजेशन करे कैसे? जैसे मैंने बोला, नॉर्मलाइजेशन इज अ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, इट्स अ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, छोटे छोटे स्टेप से हम लोग नॉर्मलाइजेशन करेंगे। तो पहला स्टेप होता है 1NF, 1NF अगर हो गया तो ही हम लोग कर सकते हैं 2NF, मतलब 2NF के लिए 1NF में होना जरूरी है, प्रीरिक्विजिट है।
अगर 3NF में जाना है, थर्ड नॉर्मल फॉर्म क्या होता है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन थर्ड नॉर्मल फॉर्म करना है ना तो वन नॉर्मल फॉर्म होना चाहिए प्लस टू नॉर्मल फॉर्म भी होना चाहिए, देन ओनली वी कैन लुक फॉर द थर्ड नॉर्मल फॉर्म। ओके, उसके बाद आता है BCNF, बॉय स्कॉट नॉर्मल फॉर्म। इट्स अ स्पेशल नॉर्मल फॉर्म। ये डिपेंडेंसी को प्रिजर्व करने की कोशिश करता है, सारे डिपेंडेंसीज को प्रिजर्व करने के लिए ये पर्टिकुलर नॉर्मल फॉर्म इंट्रोड्यूस किया गया है। उसके बाद फोर्थ नॉर्मल फॉर्म इज ऑल्सो अ स्पेशल नॉर्मल फॉर्म इंट्रोड्यूस्ड फॉर सेक ऑफ मल्टी वैल्यूड डीकम्पोजिशन। मतलब जैसे कि हमने ईयर डायग्राम में देखा था मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट्स, ओके मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट्स, वैसे ही होता है मल्टी वैल्यूड डिपेंडेंसी, उसे प्रिजर्व करने के लिए फोर्थ नॉर्मल फॉर्म डिजाइन किया गया। फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म इज यूजेस लॉसलेस डीकंपोजिशन। डीकंपोजिशन को लॉसलेस करो और जितने डीकंपोजिशन पॉसिबल है उतने डीकंपोजिशन करो, दिस इज ऑल्सो अ स्पेशल नॉर्मल फॉर्म। तो इतने नॉर्मल फॉर्म जनरली हम लोग फेस करते हैं, पर इनके अलावा काफी सारे अदर नॉर्मल फॉर्म्स, ठीक है, अदर नॉर्मल बहुत सारे फॉर्म है, सिक्स्थ नॉर्मल फॉर्म, सेवेंथ नॉर्मल फॉर्म, देन CNF, ओके काउचीज नॉर्मल फॉर्म एंड अदर्स, लॉट मेनी नॉर्मल फॉर्म्स आर अवेलेबल। ठीक है, ये फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म को जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन इसे बोलते हैं PJNF भी बोलते हैं उसे, प्रोजेक्ट ज्वाइन नॉर्मल फॉर्म। मतलब जिसको हम लोग तोड़ सके फिर से ज्वाइन कर सके, ऐसे टेबल को हम लोग को तोड़ते रहना है, इसको बोलते हैं प्रोजेक्ट ज्वाइन नॉर्मल फॉर्म, PJNF। सो दिस इज व्हाट इज टाइप्स ऑफ नॉर्मल फॉर्म्स। और आज के सेशन में हमने देखा है अबाउट नॉर्मल फॉर्म्स, अबाउट फंक्शनल डिपेंडेंसी, ओके एंड अबाउट योर प्रॉब्लम्स विच आर कॉज्ड बाय द डेटा, ओके प्रॉब्लम्स कॉज्ड बाय द डेटा, डुप्लीकेशन क्या होता है, नॉर्मलाइजेशन के रूल्स क्या होते हैं, विच ऑल रूल्स नीड्स टू बी फॉलोड व्हाइल डूइंग नॉर्मलाइजेशन, हाउ टू अवॉइड एनोमलीज, डेटा प्रॉब्लम्स, हाउ टू अवॉइड डुप्लीकेशन, व्हाट इज टाइप ऑफ डुप्लीकेशन। तो ऐसा ऑल इन ऑल हमने बहुत अच्छा नॉर्मलाइजेशन का इंट्रोडक्शन कर लिया है। आने वाले लेक्चर में हम लोग करेंगे फंक्शनल डिपेंडेंसी को इंट्रोड्यूस्ड। तो वेट करते हैं अपने नेक्स्ट सेशन के लिए, जो कि होगा टॉपिक फंक्शनल डिपेंडेंसी। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय डियर फ्रेंड्स। तो ऐसे ही लाइक करते रहे सारे वीडियोस को और विजिट करें हमारा चैनल डेटा गुरु सिंप्लीफाइड डेटा साइंस, जो आपके लिए हिंदी में डेटा साइंस का कंप्लीट नॉलेज देगा। थैंक यू माय डियर फ्रेंड्स।